जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि जब फ़ोन करना हो तो सुबह 10 बजे से 6 बजे तक का टाइम रखा गया है। और भी काम करने होते हैं, कृपया इस टाइम के बीच में ही फ़ोन करें, सुबह 10 से 6 बजे तक। धन्यवाद। देखिए ऐसा है, आज का विषय है खांसी। कौन सी खांसी? कुक्कर खांसी, काली खांसी, जो बड़ी मुश्किल से ठीक होती है। उसकी घरेलू इलाज क्या है, किस प्रकार से उसकी दवा बनेगी, क्या चीज़ चाहिए? देखिए सिंपल सी चीज़ है जो आपके लगभग घरों में या आपके आसपास के घरों में रहता है। वह तुलसी। तुलसी तो आपके आसपास किसी न किसी घर में लगी होगी। तुलसी के पत्ते लीजिए, उसको बिल्कुल बारीक पीस लीजिए और उसमें काली मिर्च पीस के मिला लीजिए और उसको दोबारा अच्छी तरह से घोटिए। बिल्कुल ऐसे हो जाए अच्छी तरह घुटने के बाद जिसकी गोलियां बन सकें। अब उसकी मूंग के समान गोलियां बनानी है। मूंग होती है ना हमारी दाल जो होती है मूंग, उसके बराबर, मूंग के बराबर की गोलियां बना के छाया में सुखा के रख लेनी है। और प्रयोग कैसे करनी है? दिन में 3 या 4 बार, 3-4 बार पानी से ले लेनी है। पानी ठंडा ना हो, थोड़ा मामूली सा गर्म हो। ज़्यादा गर्म भी ना हो, मतलब गर्म भी ना हो, ना ठंडा हो ना गर्म हो, मतलब मामूली सा सिकाई कर लिया जाए पानी को। उस पानी के साथ दिन में 3-4 बार लेने से, कुछ दिन लेने से कुक्कर खांसी हमेशा के लिए ठीक हो जाती है। आप प्रयोग करके देखिए। मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को लाइक शेयर करना ना भूलें, ताकि ज़रूरतमंदों को, ज़रूरत हो जिसको, उसको इसका फ़ायदा पहुंच सके। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए। शाम को फिर मिलेंगे इसी प्रकार के किसी न किसी घरेलू उपचार के साथ।